सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल आलोक जी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा आपके यूट्यूब चैनल टेक्निकल आलोक जी में। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि हम आपको रोज़ ऐसे नए वीडियोज़ लेके आते रहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं बहुत ही बेस्ट हम लेके हैं आपके लिए ऊषा का यूरोलेक्स सीलिंग फ़ैन, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी में दिया गया है। ये उसके कुछ दोस्तों विंग्स हैं, पंखे की जो पत्ती लगती है दोस्तों, पंखुड़ी, ये इस बॉक्स में है। और यहाँ पे दोस्तों मेन उसका मशीन दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी बेस्ट क्वालिटी में ये 24 मंथ्स वारंटी इसमें लिखा हुआ है। ऊषा का है ये दोस्तों यूरोलेक्स सीलिंग फ़ैन एरोस्टर 50 डेको 1200 mm का ये दोस्तों है। पंखा 1200 mm मैट ब्राउन कलर का। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस इसके लिखे हुए हैं दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये ब्राउन कलर का फ़ैन है दोस्तों। यहाँ पे इसके बॉक्स साइज़ लिखा हुआ है, कितना है वेट वाट, इसको 50 वाट का है ये दोस्तों। इन्वर्टर फ़ैन है, मैं आपको पहले बता दोस्तों, ये इन्वर्टर फ़ैन है, तो आप इसको इन्वर्टर से चला सकते हैं, काफ़ी बेस्ट होता है दोस्तों। प्राइस आपकी बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आपको 1990 रुपये का या मिल जाएगा आपको ऊषा का यूरोलेक्स फ़ैन सीलिंग, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी में दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, और ये इसका यहाँ पे विंग्स दिया गया है, 1200 mm का है दोस्तों ये 50 डेको। तो यहाँ पे करते हैं इसको अनबॉक्स दोस्तों। अब आपको दिखाते हैं कैसा इसमें निकल के आ रहा है प्रोडक्ट। तो इसको कट करते हैं बॉक्स को यहाँ से दोस्तों, सील को ब्रेक करते हैं, और आपको दिखाते हैं कैसा ये सीलिंग फ़ैन निकल के आ रहा है दोस्तों। काफ़ी जगह से इसमें इसको लॉक किया जाता है ताकि प्रोटेक्शन इसकी बरकरार रहे। तो यहाँ पे इसको सबसे पहले दोस्तों इसके क्लैंप जो इसको कवर फिलअप करते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। आपको दिखाते हैं एक को निकाल के, यहाँ पे यूरोलेक्स कंपनी का यहाँ पे है ये ऊषा का। आप देख सकते हैं ये जो ऊपर ढक्कन लगता है पंखे के ऊपर, वो यहाँ पे दिया गया है। ये रॉड दिया गया है यहाँ पे इस बॉक्स में अंदर। सबसे पहले खोलते हैं तो आपको ये होल्ड करने के लिए, टांगने के लिए। उसके बाद इसमें कुछ स्क्रू नट, कैसे इसको टाइट करना है, रबर यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको ये वारंटी कार्ड मिल जाता है, 24 मंथ्स वारंटी कार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है यूरोलेक्स सीलिंग फ़ैन। यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो काफ़ी बेस्ट है दोस्तों। इसको बगल में रखते हैं, और मेन कंटेंट जो है यहाँ पे दोस्तों बॉक्स के अंदर से तो इसको निकालते हैं। तो ये देख सकते हैं ये मशीन है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी दिख रही है डिज़ाइन में। ये भी बेसिकली लॉक्ड है दोस्तों, तो इसको भी आपको रिमूव करना है पहले, तभी ये चलेगी दोस्तों। फ़ैन काफ़ी अच्छा है, ऊषा कंपनी के द्वारा नया ये डिज़ाइन किया गया है। इन्वर्टर पंखा है, काफ़ी अच्छा है। पॉलीथीन को रिमूव करते हैं जल्दी से। ये आप देख सकते हैं, ये है मशीन दोस्तों, काफ़ी अच्छा ब्राउन कलर का ये निकल के आ रहा है, ग्रे टाइप ब्राउन का। यहाँ पे ये मोटर, यहाँ पे ये कंडेंसर लगा हुआ है, ये देख सकते हैं। इसको कैपेसिटर बोला जाता है, FL3। इसमें भी कुछ कोडिंग वगैरह लिखी हुई है। यहाँ पे आप वायर कनेक्ट कर सकते हैं, इसको आप लगा सकते हैं। ये इसको इंसर्ट यहाँ पे किया जाएगा, फिर उसके बाद आपको इसमें जो आपको ये कुछ स्क्रू मिले हैं, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रू को इंसर्ट करेंगे, तब आप इसको अपने हुक में लगा सकते हैं। छत के जो बेस रहेगा आपके छत का, वहाँ पर से इसको लगा सकते हैं। तो ये है दोस्तों कंटेंट इसके अंदर, ये वारंटी कार्ड वगैरह। अब इसके विंग्स को ओपन करते हैं जल्दी से। तो ये 3 विंग्स का है दोस्तों, 3 पंखे पत्तियां इसमें लगेंगी दोस्तों, आप देख सकते हैं।
जो कि काफ़ी अच्छी दिख रही हैं। ओपन करके आपको दिखा देते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, काफ़ी मजबूत है पत्ती दोस्तों, काफ़ी हार्ड भी है और काफ़ी वज़नदार भी है, यानी कि इसको आपको काफ़ी और अच्छी डिज़ाइन की गई है दोस्तों शेप साइज में, जिससे आपको हवा ज़्यादा से ज़्यादा लग सके। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पंखा काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है लुक दोस्तों। 3 विंग्स इसके यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे आप इसको इसके ऐसे इंसर्ट कर सकते हैं, पत्तियाँ इसमें आप लगा सकते हैं असेंबल करके, फिर उसके बाद आप इसको यहाँ से चला सकते हैं, तो काफ़ी अच्छी आपको हवा मिलेगी। तो यही था दोस्तों वीडियो में। अगर आपको ये अनबॉक्सिंग पसंद आई हो दोस्तों ऊषा के यहाँ पे इस यूरोलेक्स फ़ैन की, तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ दोस्तों कि आपने अभी कुछ लोगों ने पूछा होगा यहाँ पे यूरोलेक्स लिखा है लेकिन ऊषा तो लिखा ही नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यूरोलेक्स लोगो ट्रेडमार्क इज़ यूज्ड अंडर लाइसेंस फ्रॉम ऊषा श्रीराम इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड न्यू दिल्ली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊषा ट्रेडमार्क का ये है दोस्तों यूरोलेक्स। तो ये था दोस्तों कंटेंट पंखे का है, सीलिंग फ़ैन का। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पंखा ज़रूर पसंद आएगा। मेरे हिसाब से दोस्तों काफ़ी बेस्ट पंखा है सीलिंग फ़ैन। 1200 mm का ये है दोस्तों पंखा, और इन्वर्टर फ़ैन है तो आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको लेना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इन्वर्टर फ़ैन कम वाट पे चल जाते हैं, 50 वाट पे, और अच्छे हवा भी आपको प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको अभी भी कोई डाउट है इस पंखे से रिलेटेड, नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, कमेंट करिए, मैं उसका आंसर डेफिनेटली 100% दूंगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।